हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर न्यू ब्लॉग। आज हम आए हैं बर्ड पार्क चंडीगढ़ के अंदर, जो आपका पड़ता है सुखना लेक से काफ़ी करीब, और ये है सेक्टर 1 में। और जो साथी नेचर लवर हैं वो भी एक बार ज़रूर विजिट करें। अगर आप बस से आते हैं तो सेक्टर 17 से आप पैदल भी आ सकते हैं और बाय ऑटो भी आ सकते हैं। और जो साथी चंडीगढ़ से हैं वो यहाँ पर ज़रूर आएँ। अगर आपने अभी तक बर्ड पार्क को नहीं देखा है, यहाँ पर आप नेचर का फुल इंजॉय कर सकते हैं। चलिए ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और हमारे साथ एंड तक बने रहें। सही बात है यार, कुछ नहीं होना यार। Udah